हाय, दिस इज पूनम शर्मा एंड वेलकम टू सद्भावना न्यूज। कई लोगों को पॉपकॉर्न खाना ज्यादा पसंद होता है तो कई लोगों को भुट्टा भी। सर्दियां आने को हैं और अब हम सभी भुट्टा खाने का लुत्फ लेना चाहते हैं। कई लोगों को लगता है कि भुट्टा केवल फुर्सत के समय में बैठकर दोस्तों के साथ एंजॉय करने वाला एक फास्ट फूड है, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं है। आप चाहे इसे पॉपकॉर्न के रूप में खाइए, स्वीट कॉर्न के रूप में खाइए या फिर भुट्टे के रूप में, यह हमेशा आपके शरीर में फाइबर्स और मिनरल्स की कमी को दूर करता है। अगर आपको भी मक्का यानी कॉर्न के बारे में गलतफहमी है कि ये प्रोसेस्ड फूड होता है, तो आप इस बात को दिमाग से निकाल दें, क्योंकि मक्का एक साबुत अनाज होता है जो बहुत ही ताकतवर है और शरीर को पुष्ट बनाने का काम करता है। भुट्टे में पाए जाते हैं ढेर सारे गुण। जी हाँ, भुट्टा बलवर्धक होने के साथ ही शरीर में पित्त और कफ की मात्रा को नियंत्रित करने का भी कार्य करता है। इसलिए बरसात और सर्दियों के मौसम में भुट्टा जरूर खाना चाहिए। साथ ही फाइबर से भरपूर होने के साथ ही भुट्टा एंटीऑक्सीडेंट्स और विटामिन सी से युक्त होता है। इस कारण ये शरीर की आंतरिक सफाई करने और रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाने का कार्य करता है। जैसा कि हमने आपको बताया कि भुट्टा एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होता है और कफ और पित्त को नियंत्रित करता है, इसलिए ये खांसी और जुकाम जैसी मौसमी बीमारियों से बचाने में भी बहुत अधिक लाभकारी होता है। जिन्हें भूख कम लगती है उन्हें हर दिन एक भुट्टा काला नमक और नींबू लगाकर खाना चाहिए। इस तरह भुट्टा खाने से आपके पाचन तंत्र को ऊर्जा मिलेगी, मेटाबॉलिक रेट बढ़ेगा और आपकी भूख भी खुलेगी। Powered by Arthros Clinic, a dedicated center for arthroscopy and sports injuries.